जो आप अपने घर में बिल्ली और ये कुत्ता पालते हो ना, इसका बड़ा मतलब होता है। कई बार ये जो जानवर हम अपने पास पालते हैं, ये हम यूं ही नहीं पाल लेते हैं। ये हमारे पुराने जन्म से बिछड़े हुए वो इंसान होते हैं जो शायद इस जन्म में हमारे साथ रहना चाहते हैं। कई केसेस में ऐसा देखा गया कि रात में बिल्ली या कुत्ता है कोशिश करता है कि आपके बेड पर आकर चढ़ जाए या वहां पर बैठ जाए, जहां पर आप हो वो वहीं पर आ जाए। कभी भी इनको ना अकेला पसंद नहीं होता कमरा। आप इनको अकेले छोड़ के आइए, वो वहां पर परेशान होंगे, रोएंगे, दिल नहीं लगेगा। लेकिन जैसे ही आप आ जाओगे इनको बड़ा अच्छा लगेगा, क्योंकि ये हो सकता हो कि पुराने जन्म में आपके अपने थे या आज के ही जन्म में कोई इंसान की मृत्यु हो चुकी है और वो कुत्ता या बिल्ली के रूप में आपके घर में आ रहा है आपके सामने, लेकिन आप नहीं पहचान पा रहे हैं, वो पहचान रहा है कि